पकड़ में इसे वीडियो बना भी मैं खोला था। इसे ऑनलाइन मंगा सकते हैं। वीडियो बनाने को कैसे हो और खोलना प्लीज अनसुनानी का सकते हैं अनबॉक्सिंग। आप देख सकते हैं हम लोग अभी रेडमी 9 पावर का भी रिव्यू करने जा रहे हैं। ये अनबॉक्सिंग अभी अभी मंगाए हैं। कितना कट गया है। शानदार मोबाइल है। इसका बैटरी बैकअप बेहतरीन। 5000 mAh बैटरी है इसका। 5000 464 रैम के साथ। और यहाँ पर ये देख सकते हैं आप कितना शानदार मोबाइल है। ठीक है भी करती है बेहतरीन माइलेज है। कोचा करती हूँ 80 km/h वही अंदर में कल हाँ जी दोनों वही इसी में कोचा वाला स्पेशल बना है। कोचा नाम रखे हमारा पर्स कम नहीं है भैया। पर्स वही हम लोग नान चुन बदले के गदे गोड़ बनाए वो डिस्क्रिप्शन में है तक वही ना डिस्क्रिप्शन हेलो ए ग्लास गार्ड है भाई ए हड्डी के कर नहीं हड्डी में है मांस और मांस दोनों दबा के कर। ये देखो भाई इसका मांस चड्डी ये इसका चड्डी है। इसको पहना सकते हैं। मत ज़्यादा बेइज्जती मत कर। ये ओरिजिनल है भाई। ये लब फेंको मत करिए। आजकल वीडियो चालू होती है कैसा था बोलते हैं लागे में ओटीटी ऐसे क्या चला ओटीजी नहीं ये वीडियो वाला है दूसरा है यार अच्छा था बोलते यार इधर बहुत उड़ा गया। हम तो समझ गए तुमने बहुत समझ गए। ग्लास काट दे हैं नहीं दी है ग्लास गार्ड नहीं दी है इसमें देखना भाई लगे हैं तो झिल्ली लगे हैं। वाह हाँ क्या थे कंपनी से। हाँ नहीं तो सोचा थोड़ी देखो 2 लाख रुपए रही से रखे भी ना कहते पुलिस भाई 11 हाँ हाँ चल भाई है हाँ मोहन भाई ये मोहन मोबाइल दिवाते यार 1000-2000 के यार बैठे भैया यहाँ पर और ये ऊपर जो है नहीं वो 16 दिलाते भैया 12-15 से बात करे सीखते हो पेहे मांगी है तो ईमेल आईडी ईएमआई भी है ना मोहन ईएमआई भी है कितना लोड हो जाए। हाँ चेकिंग फॉर अपडेट चल बंद कर दे वीडियो ज़्यादा फिर